रेस कार्स के फ्यूल टैंक्स में स्पॉन्ज क्यों भरा होता है? ज्यादातर लोग सोचते हैं कि ये फ्यूल को कूल रखने के लिए है या फिर कार को हल्का बनाने के लिए, लेकिन असली रीजन आपको हैरान कर देगा। नॉर्मल कार्स में एक हॉलो फ्यूल टैंक होता है जिसमें बस लिक्विड भरा रहता है, लेकिन रेस कार्स में सिस्टम पूरी तरह अलग होता है। किसी भी रैली या रेस कार का फ्यूल सेल खोलकर देखिए, अंदर खाली जगह नहीं मिलती। वहाँ पूरा टैंक पीले फोम से भरा होता है जो बिल्कुल किचन स्पॉन्ज जैसा दिखता है। लेकिन करोड़ों की हाइपर कार्स में इतना चीप सा स्पंज क्यों भरा जाता है? असल में ये स्पंज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ट्रैक पर ये फ्यूल को हाई जी फोर्सेस के दौरान स्टेबल रखता है, कार को बैलेंस्ड रहने में मदद करता है और क्रैश की स्थिति में फ्यूल वेपर्स को नियंत्रित करके एक्सप्लोजन का रिस्क भी कम कर देता है।